Hello everyone. So you people, I think you have watched the previous video part 1. If you have not watched, so please watch that video. And before that, I would like to tell you that I have shared the theme why and the background of that part, part 1. So in that part, we have completed only the part 1 and part 2. And in this video, we'll cover part 3. Okay, part 3, 4 and 5 all. So this is the last part. Okay. Please enjoy the video and please don't forget to subscribe or like and share with your friends. Thank you very much. Hello students, welcome back to Christian Academy by Sarfaraz. Today we are going to complete the rest part of the Tiger King, which we have completed the first part and second part in the previous video. If you have not watched that video, so please watch that video and then was this one. This is the part 3. Let's start. From that day onwards, it was celebration time for all the tigers inhabiting Prathibandhapuram. From that day onwards, it was celebration time for all the tigers inhabiting Prathibandhapuram. Us din ke baad se ek celebration time ho gaya tha tigeron ke liye. Theek hai. शेरों के लिए इनहैबिटिंग जो रह रहे थे प्रतिबंधापुरम में. द स्टेट बैन टाइगर हंटिंग बाय एनीवन एक्सेप्ट द महाराजा. गवर्नमेंट ने बैन लगा दिया कि कोई शेर की हंटिंग नहीं करेगा. अ प्रोक्लेमेशन वाज इशूड. प्रोक्लेमेशन मींस अ डिक्लेरेशन. ओके, ऑफिशियल अनाउंसमेंट. अ प्रोक्लेमेशन वाज इशूड टू द इफेक्ट दैट इफ एनीवन डेयर टू फ्लिंग सो मच एज अ स्टोन एट अ टाइगर, all his wealth and property would be confiscated. Okay. Announcement ye hua ki agar koi bhi ek patthar bhi marega na, ek patthar bhi throw karega, fling means throw, uske sare daulat, uske sari property would be confiscated. Us par usko kya kiya jayega, le liya jayega, usko zabt kar liya jayega. Confiscated, le liya jayega, usse chheen liya jayega. The Maharaja vowed he would attend to all other matters only after killing the 100 tigers. Maharaja bhi vowed, kasam kha liye wo, ki aaj ke baad main sarkar ke koi bhi matter pe baat nahi karunga, main sabse pehle 100 tigers ko marunga, uske baad hi fir main rajpat dekhunga. Initially the king seemed well set to realize his ambition. Shuru mein aisa laga ki raja jo hain apna jo ambition ko samajh gaye hain, you know, realize कर चुके हैं कि उनका मकसद क्या है. शुरू शुरू में ऐसा लगा. Not that he faced no dangers. ऐसी बात नहीं थी कि उनके इस ambition को achieve करने में बहुत सारे खतरे नहीं होंगे. ऐसी बात नहीं थी. Not that. There were times when the bullet missed its mark. The tiger leaped upon him and he fought the beast with his bare hands. Each time it was the Maharaja who won. There were times, कुछ ऐसे भी लम्हे, कुछ ऐसे भी दिन गुजरे जिसमें क्या हुआ, उन्होंने जो एम लगाते थे हंटिंग करने के लिए, निशाना जो लगाते थे वो चूक जाता था. और फिर क्या होता था, फिर उनकी और शेर के बीच लड़ाई होती थी और हर बार कौन जीतते थे वो आपको पता है. At another time he was in danger of losing his throne. ये तो हुई उनकी बात. दूसरी मतलब दूसरी एक और कहानी ये है. Another time क्या हुआ था, उनकी जो पूरी थ्रोन थी, उनका जो मतलब सिंहासन जो था, उनका जो हुकूमत थी वो हाथ से जाने वाली थी. इन डेंजर ऑफ लूजिंग हिज थ्रोन. अ हाई रैंकिंग ब्रिटिश ऑफिसर विजिटेड प्रतिबंधापुरम. उस जमाने में जो ईस्ट इंडिया कंपनी के जो ब्रिटिश ऑफिसर हुआ करते थे वो क्या करते थे, हाई रैंकिंग, वो आए प्रतिबंधापुरम में. एंड ही वॉज वेरी फॉन्ड ऑफ हंटिंग टाइगर्स. और वो जो ऑफिसर था वो बहुत ज़्यादा फॉन्ड ऑफ था. फॉन्ड ऑफ मतलब का शौकीन होना, किसी चीज का शौकीन होना. फॉन्ड, फॉन्ड मीन्स कीन, के डबल ई एन, कीन. फॉन्ड ऑफ हंटिंग टाइगर्स एंड फॉन्डर ऑफ बीइंग फोटोग्राफ्ड विद द टाइगर्स एट शॉट. और शौक से थोड़ा सा बढ़कर, दैट इज द कंपेरेटिव डिग्री, फॉन्डर ऑफ बीइंग फोटोग्राफ्ड विद द टाइगर्स एट शॉट. जिस टाइगर को वो मारता था उसके साथ फोटोग्राफ लेकर उसे मीडिया में डाल दिया जाता था, पेपर में छपता था, नाम फेमस होता था. ओके. एज यूजुअल ही विश्ड टू हंट टाइगर्स इन प्रतिबंधापुरम. जनरली वो क्या, एज यूजल, आम बात, मतलब हमेशा की तरह क्या किया, वो
उसने चाहा प्रतिबंधापुर में टाइगर को मारा, बट द महाराजा वॉज फर्म इन हिज डिजोल्व, लेकिन महाराजा ने वादा कर लिया था कि मेरे राजपाट में कोई हंटिंग नहीं करेगा शेर का. ही रिफ्यूज परमिशन, इनकार कर दिया, इजाजत नहीं दिया. ही रिफ्यूज, ओके, ही डिड नॉट कंसेंट. आई कैन ऑर्गेनाइज एनी अदर हंट, मैं कुछ और भी हंट का ऑर्गेनाइज कर दूंगा, इंतजाम कर दूंगा. यू मे गो ऑन अ बोर हंट, तुम क्या कर लो, तुम बोर का शिकार कर लो. यू मे कंडक्ट अ माउस हंट, ठीक है, सुअर मार लो, चूहे मार लो. वी आर रेडी फॉर अ मॉस्किटो हंट, अगर नहीं हो सके तो मच्छर ही मार लो. बट टाइगर हंट, दैट्स इम्पॉसिबल. लेकिन टाइगर की तुम क्या करोगे, हंटिंग करोगे, ये तो कभी मुमकिन ही नहीं है, वो भी मेरे राजपाट में प्रतिबंधापुरम में. The British officer secretly sent word to the Maharaja through the Diwan that the Durai himself did not have to kill the tiger. Officer ka secretary apna letter Maharaja ko bheja Diwan ke zariye ki wo jo aaye hue hain Durai sahab, wo jo chief aaye hue hain, chief officer, British officer, wo khud se nahi marenge balki kisi ka bhi mara hua tiger ke sath photo khichne ke liye taiyar hai. द महाराजा को डू द एक्चुअल किलिंग, महाराजा खुद से मार सकते हैं, जाइए आप अपना जो काम करना आप कीजिए, आप मारिए, हम आएंगे से फोटो खींच लेंगे, दैट्स ऑल. व्हाट वाज इंपॉर्टेंट टू द दुराई वाज अ फोटोग्राफ ऑफ हिमसेल्फ होल्डिंग द गन एंड स्टैंडिंग ओवर द टाइगर्स कार्कस. ऐसा क्या है, क्यों इतना इंपॉर्टेंट है उस फॉरेनर के लिए, उस ब्रिटिशर के लिए, उस दुराई के लिए, उस चीफ ऑफिसर के लिए, क्या है कि हाथ में गन लिए हुए और टाइगर के कार्कस जो उसका डेड बॉडी है उस पर खड़े होकर फोटो खिंचाना. बट द महाराजा वुड नॉट एग्री इवन टू दिस प्रोपोजल, इस प्रोपोजल को भी उसने स्वीकार नहीं किया, यू नो, वुड नॉट एग्री. इफ ही रिलेंटेड नाउ व्हाट वुड ही डू, इफ ही रिलेंटेड नाउ व्हाट वुड ही डू इफ अदर ब्रिटिश ऑफिसर्स टर्न्ड अप फॉर टाइगर हंट्स. अगर इस बार वो रिलेंट कर देता है, इस बार वो अगर मतलब इजाज़त दे देता है, तो फिर क्या होगा, बार बार दूसरे टाइगर, दूसरे ब्रिटिश ऑफिसर्स आएंगे और वो भी ऐसे ही कहेंगे कि उन्हें भी टाइगर हंटिंग करनी है. इफ़ ही रिलेंटेड नाउ, अगर वो इस बार रिलेंट कर लेता है तो. बिकॉज ही प्रिवेंटेड अ ब्रिटिश ऑफिसर फ्रॉम फुलफिलिंग हिज डिज़ायर द महाराजा स्टूड इन डेंजर ऑफ लूजिंग हिज किंगडम इट्सेल्फ. ऐसा इसलिए था, ऐसे वो क्यों मना किया, उसकी वजह थी कि द महाराजा स्टूड इन डेंजर ऑफ लूजिंग हिज किंगडम इट्सेल्फ. ऐसा लग रहा था कि अगर वो ब्रिटिश ऑफिसर की जो ख्वाहिश है, अगर उसकी ख्वाहिश को पूरा नहीं किया जाता है तो हो सकता है कि इसके किंगडम को खतरा हो. इसलिए उसको खुश करने के लिए महाराजा कुछ काम करने जा रहे हैं. जस्ट सी व्हाट्स हैपनिंग नेक्स्ट. द महाराजा एंड द दीवान हेल्ड डेलिब्रेशंस ओवर दिस इशू. डेलिब्रेशंस, बहुत सारी कन्वर्सेशन चला, मीटिंग हुआ, बातें हुई, सोच विचार चला, डेलिब्रेशंस. The Maharaja and the Diwan held deliberations over this issue. As a result, a telegram was dispatched forthwith to a famous British company of jewelers in Calcutta. Send samples of expensive diamond rings of different designs. Telegram भेजा गया. वो भी कहाँ? British company का. ऐसा jeweler जो British company का हो कलकत्ता में. और वो क्या करे? Expensive diamond rings भेजे. Some 50 rings arrived. 50 ring आए. The Maharaja sent the whole lot to the British officer's good lady, and the king and the minister expected the Durai to choose one or two rings and send the rest back. उसने ऐसा सोचा, expect किया था कि 50 जा रहा है, जो पसंद आएगा वो रख लेंगे, बाकी वापस कर देंगे. Within no time at all, the Durai Sani sent her reply, "Thank you very much for your gifts." Durai Sani ने क्या letter में क्या response दिया? बहुत बहुत धन्यवाद, आपने आपके gift के लिए बहुत बहुत धन्यवाद. उसने 50 के 50, यानी जो भी 50 रिंग्स थे वो सब के सब वो अपने पास रख ली. इन टू डेज अ बिल फॉर 3 lakh रुपीज़ केम फ्रॉम द ब्रिटिश ज्वेलर्स. उस ब्रिटिश ज्वेलर्स के पास से बिल आया दो दिन में, यानी इन टू डेज, दो दिनों में क्या आया? 3 lakh रुपए. द महाराजा वॉज हैप्पी दैट दो ही हैड लॉस्ट 3 lakh ऑफ रुपीज़, ही हैड मैनेज टू रिटेन हिज किंगडम. ऐसा लगा कि उसने अपने राजपाट को बचा लिया 3 lakh रुपये देकर. Now it's a fourth part. The Maharaja's tiger hunts continued to be highly successful. Maharaja ka ye jo hunting tha, ye jari raha, kamyab bhi raha. Within 10 years, he was able to kill 70 tigers. Ek saal mein
सात टाइगर मारे हैं ये एवरेज. एंड देन एन अनफॉर्चुन हर्डल ब्रॉट हिज मिशन टू बाई स्टैंड स्टिल. और फिर क्या हुआ, एन अनफॉर्चुन हर्डल ब्रॉट हिज मिशन टू बाई स्टैंड स्टिल. हुआ ये कि जो कभी सोचा नहीं गया था वैसी रुकावट, वैसा हर्डल, वैसा इम्पेडिमेंट्स उसके सामने आया, जो उसको क्या कर दिया, स्टैंड स्टिल, काम को रोक दिया, मिशन को स्टैंड स्टिल कर दिया. द टाइगर पॉपुलेशन बिकेम एक्सटिंक्ट इन द फॉरेस्ट ऑफ प्रतिबंधापुरम. प्रतिबंधापुरम के सारे टाइगर ख़त्म. हु नोज वेदर द टाइगर्स प्रैक्टिस बर्थ कंट्रोल और कमिटेड हराकिरी और सिंपली रन अवे फ्रॉम द स्टेट बिकॉज दे डिजायर टू बी शॉट बाय ब्रिटिश हैंड्स अलोन. कौन जानता है कि टाइगर ने भी बर्थ कंट्रोल करना शुरू कर दिया है या सुसाइड करना शुरू कर दिया है. हराकिरी इज इट्स अ टाइप ऑफ सुसाइड. और हो सकता है स्टेट से भाग गए हों बिकॉज द डिज़ायर टू बी शॉट. हो सकता है कि वो हम लोगों के हाथों नहीं मरना चाहते, वो ब्रिटिश गोरों के हाथों मरना चाहते हैं. वन डे द महाराजा सेंट फॉर द दीवान. एक दिन महाराजा बुलाया, सेंट फॉर बुलाया, दीवान को बुलाया. सेंट फॉर का मतलब होता है बुलाकर लाना, ठीक है. कॉल इन का भी मतलब बुलाकर लाना होता है. दीवान साहब, aren't you aware of the fact that 30 tigers still remain to be shot down by the gun of mine? आपको पता है अभी मैंने 70 ही कंप्लीट किए हैं, 30 तो अभी भी बाकी है. He asked brandishing his gun. उसने अपने गन को एकदम मतलब ऐसे पोज में, जैसे कि चलाने वाले पोज में brandishing करते हुए. Shuddering at the sight of the gun, the one cried out, Your Majesty, I am not a tiger. Your Majesty, I am not a tiger. अरे हजूर, मैं शेर नहीं हूँ, मेरे तरफ गन ना करें, मैं शेर नहीं हूँ. Shuddering मतलब shivering, कांपते हुए. Which idiot would call you a tiger? कौन बेवकूफ तुम्हें टाइगर पुकारता है? No, I'm not a gun. मैं गन भी नहीं हूँ. You are neither tiger nor gun. नहीं तुम टाइगर हो, नहीं तुम गन हो. दीवान साहब, I summoned you here for a different purpose. I have decided to get married. मैं आपको बुलाया हूँ. सो वहाँ पे sent for यूज़ हुआ था, यहाँ पे summoned यूज़ हुआ है. Called in भी हो सकता है, called up भी हो सकता है. मैं आपको बुलाया हूँ ये बताने के लिए मैंने पूरा इरादा कर लिया कि अब मैं शादी करूँगा. द दीवान बिगेन टू बेबल इवन मोर. दीवान क्या हुआ, बेबल हकलाते हुए बोला, बेबल या बरबराते हुए बोला, या बतौला तो बाज था ही, बात को बनाते हुए बोला. योर मजेस्टी, आई हैव टू वाइफ्स ऑलरेडी, इफ़ आई मैरी यू. हजूर, मेरे ऑलरेडी दो वाइफ हैं, मैं आपसे शादी करूँगा. डोंट टॉक नॉनसेंस, वाई शुड आई मैरी यू. बेवकूफ़ी वाली बात ना करो, बकवास ना करो, मैं तुमसे शादी क्यों करूँगा. व्हाट आई वांट इज़ अ टाइगर. मुझे सिर्फ टाइगर चाहिए, दैट्स ऑल. योर मजेस्टी, प्लीज़ थिंक इट ओवर. योर एंसेस्टर्स वर मैरिड टू द स्वॉर्ड, इफ़ यू लाइक मैरी द गन. आपके जो बाप दादा थे ना, आपके जो अबा वजदाद थे, आपके जो जद अमजद थे, ठीक है, उन्होंने शादियाँ तलवार से की थी. चलो कोई बात नहीं, अब तलवार का ज़माना ख़त्म, गन से कर लें शादी. अ टाइगर किंग इज़ मोर देन एनफ फॉर दिस स्टेट. एक टाइगर किंग जो है वो स्टेट के लिए बहुत है. इट डजंट नीड अ टाइगर क्वीन एज वेल. और इतना बहुत है कि उसको किसी भी रानी की ज़रूरत नहीं है. ये सारे मजाक कर रहे हैं दीवान और महाराजा. द महाराजा गेव अ लाउड क्रैक ऑफ लाफ्टर. महाराजा खिलखिला कर हंसा. आई एम नॉट थिंकिंग ऑफ मैरिंग आइदर अ टाइगर और अ गन बट अ गर्ल फ्रॉम द रैंक्स ऑफ ह्यूमन बींग्स. सुनो, ना मुझे टाइगर से शादी करनी है, ना ही मुझे गन से शादी करनी है, मुझे एक लड़की से शादी करनी है जो क्या हो, मेरी तरह ऊंचे खानदान की हो, इंसानों में हाई खानदान मतलब राजकुमारी हो. फर्स्ट यू मे ड्रॉ अप स्टैटिक्स ऑफ टाइगर पॉपुलेशन इन द डिफरेंट नेटिव स्टेट्स. दूसरे स्टेट्स में पता करो किसके किसके यहाँ कितने कितने टाइगर हैं उनके यहाँ. नेक्स्ट यू मे इन्वेस्टिगेट इफ देयर इज अ गर्ल आई कैन मैरी इन द रॉयल फैमिली ऑफ स्टेट विद अ लार्ज टाइगर पॉपुलेशन. और तो फिर मैं शादी कर सकता हूँ उस रॉयल फैमिली से जिसके स्टेट में बहुत सारे टाइगर हों, जिनका पॉपुलेशन, टाइगर का पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा हो, विद अ लार्ज टाइगर पॉपुलेशन. द दीवान फॉलोड हिज ऑर्डर्स. ही फाउंड द राइट गर्ल फ्रॉम अ स्टेट विच पोसेस्ड अ लार्ज नंबर ऑफ टाइगर्स. दीवान ने अपना काम पूरा किया, ढूंढ निकाला उस स्टेट को जिस स्टेट में जो कोई राजकुमारी हो और वो राजकुमारी के स्टेट में क्या हो,
a large number of tigers. So Maharaja Jang Jang Bahadur killed 5 or 6 tigers each time he visited his father-in-law. Shasur ke ghar jab bhi jata, 5-6 ko tapka kar aata. Shasur ke ghar jab bhi jata, 5-6 tapka kar aata. In this manner, is tarike se, 99 tiger skins adorned the walls of the reception hall in the Pratibandhapuram palace. Pratibandhapuram ke mahal mein 99 टाइगर के स्किन्स को सजाया गया, एडॉन्ड दीवार को सजाया गया रिसेप्शन हॉल के पास. नंबर 5, दिस इज द नंबर 5 एंड दिस इज द लास्ट पार्ट. द महाराजाज एंग्जायटी रीच्ड अ फीवर पिच व्हेन देयर रिमेन जस्ट 1 टाइगर टू अचीव हिज टैली ऑफ 100. एक 100 का जो टैली था उसको पूरा करने के लिए एक ही टाइगर की जरूरत थी, 100 टाइगर के टैली को पूरा करने के लिए. ही हैड हिज वन थॉट ड्यूरिंग द डे एंड द सेम ड्रीम एट नाइट. दिन रात वो इसी का ख्वाब देखा करता था. बाय दिस टाइम द टाइगर फार्म्स हैड रन ड्राई इवन इन हिज फादर इन लॉज किंगडम. हुआ ये कि सिर्फ प्रतिबंधापुरम के टाइगर ही कम नहीं पड़ गए बल्कि इनके ससुराल के भी टाइगर की तादाद कम पड़ गई. इट बिकेम इम्पॉसिबल टू लुक एट टाइगर्स एनीवेयर. कहीं टाइगर दिखने को नहीं मिलता. येट ओनली वन मोर वॉज नीडेड. सिर्फ एक ही की तो जरूरत थी, एक ही टाइगर की थी बात थी. इफ ही कुड किल जस्ट दैट वन सिंगल बीस्ट द महाराजा वुड हैव नो फियर्स लेफ्ट. अगर वो उस एक टाइगर को वो मार देते हैं तो उनको कोई अब डर नहीं रहेगा उनकी ज़िंदगी को. एंड ही कुड गिव अप टाइगर हंटिंग अनदर. और वो तो संन्यास ले लेंगे, कभी टाइगर को नहीं मारेंगे. बट ही हैड टू बी एक्सट्रीमली केयरफुल विद दैट लास्ट टाइगर. लेकिन याद रहे एस्ट्रोलॉजर ने क्या कहा था कि वो जो आखिरी टाइगर होगा ना उससे बचकर रहना. सिर्फ बच के नहीं, एक्सट्रीमली बच के रहना. वॉट हैड द लेट चीफ एस्ट्रोलॉजर सेड, इवन आफ्टर किलिंग 99 टाइगर्स द महाराजा शुड बी वियर ऑफ द 100th. ट्रू एनफ, द टाइगर वॉज अ सेवेज बीस्ट आफ्टर ऑल. वन हैड टू बी वेरी ऑफ इट. बट वेयर वॉज दैट 100th टाइगर टू बी फाउंड. It seemed easier to find tiger's milk than a live tiger, a lively tiger, a tiger who is living. देखो, उन्हें अब टाइगर के या शेरनी का दूध की ज़रूरत नहीं थी बल्कि उन्हें टाइगर का बच्चा चाहिए था जिनको उसको मारना था. ठीक है, इट seemed easier to find tiger's milk. शेरनी का दूध तो आसानी से मिल सकता था लेकिन एक टाइगर ढूंढना बहुत मुश्किल हो गया था. Thus the Maharaja was sunk in gloom. Sunk in gloom, very nice phrase, very nice expression. Sunk in gloom, डूब गए गम में, रंजो गम में डूब गए, रंजो मलाल में डूब गए महाराजा साहब. But soon came the happy news which dispelled that gloom. लेकिन जल्दी एक खुशखबरी मिली जो उनके gloom को क्या कर दी, dispelled कर दी, ख़त्म कर दी, removed कर दी, दूर कर दी. In his own state, sheep began to disappear frequently from a hillside village. पहाड़ी वाले साइड में, गांव में, ठीक है, फ्रीक्वेंटली बार बार ये खबर आने लगी कि वहाँ के जो भेड़ हैं, जो शीप हैं, उनकी तादाद घट रही है. मतलब शेर है तभी तो शीप की तादाद घट रही है. इट वॉज फर्स्ट असर्टेन दैट दिस वॉज नॉट द वर्क ऑफ खादर मियाँ साहब और वीरा स्वामी नाइकर, बोथ फेम्ड फॉर देयर एबिलिटी टू स्वेलो शिप होल. पहले ये पता किया गया, असर्टेन किया गया, ठीक है ना, मेक सर्टेन, ठीक है ना, असर्टेन किया गया कि कहीं ऐसा नहीं ना कि खादर मियाँ साहब या वीरा स्वामी नाइकर ये दोनों तो शिप को सीधा निगल जाते हैं. श्योरली अ टाइगर वॉज एट वर्क. लेकिन बाद में पता चला नहीं, टाइगर का ही ये काम है. द विलेजर्स रैन टू इन्फॉर्म द महाराजा. गाँव के सारे लोग महाराजा को इन्फॉर्म करने पहुँचे कि हमारे यहाँ शेर है, आप आइए और शिकार कीजिए. द महाराजा अनाउंस द 3-year exemption फ्रॉम ऑल taxes फॉर दैट विलेज एंड सेट आउट ऑन द हंट एट वंस. जैसे ही सुने निकल पड़े शिकार को और साथ ही साथ 3 साल के लिए उस गाँव का जो टैक्स था वो माफ़ कर दिया गया. द टाइगर वॉज नॉट ईजिली फाउंड. टाइगर आसानी से मिलने वाला नहीं था. इट सीम्ड एज इफ इट हैड वेंटनली हिड इट सेल्फ इन ऑर्डर टू फ्लड द महाराजाज बिल. ऐसा लग रहा था कि टाइगर भी सोच लिया था कि किसी भी तरह महाराजा की जो ख्वाहिश है, महाराजा का जो विल है, उसको क्या करना है, अपोज करना है, फ्लड करना है, पूरा होने नहीं देना है, अनफुलफिल्ड रखना है. द महाराजा वॉज इक्वली डिटरमाइंड. और जितना वो टाइगर ज़िद्दी था खुद को छुपा के रखने में, उसी तरह महाराजा भी ज़िद्दी थे, उतना ही डिटरमाइंड थे, उतना ही ऑब्स्टिनेट थे.
He refused to leave the forest until the tiger was found. वो तो इनकार कर दिए थे कि मैं फॉरेस्ट को छोड़ने वाला नहीं, मैं आज मार कर ही जाऊंगा टाइगर को. As the days passed, दिन गुजरते गए, the Maharaja's fury and obstinacy mounted alarmingly. और जो महाराजा के जो गुस्सा था, जो उनको गुस्सा था, फ्यूरी, जो उनकी ऑब्स्टिनेसी था, जो के जिसको हम एडमेंट बोल सकते हैं, वो इतने एडमेंट हो चुके थे, इतने ज़िद्दी हो चुके थे कि क्या बताएं, अलार्मिंगली बहुत ज़्यादा गुस्सा, बहुत ज़्यादा ज़िद पकड़ लिए थे. मैनी ऑफिसर्स लॉस्ट देयर जॉब्स, और उनके गुस्से का नतीजा क्या हुआ कि बहुत सारे ऑफिसर्स को अपने जॉब से हाथ धोना पड़ा. One day when his rage was at its height, the Maharaja called the Diwan and ordered him double the land tax forthwith. गुस्सा इतनी बढ़ी, इतनी हाइट तक पहुंच गई, अब वो एंग्री नहीं थे, अब वो फ्यूरी नहीं था, अब वो रेज बन गया था, RAGE. अब महाराजा दीवान को बुलाया और कहे कि सुनो, जितने लैंड टैक्स है सबको डबल कर दो, सबको डबल करो. The people will become discontented, then our state too will fall a prey to the Indian National Congress. आपको पता है जनाब, हुजूर, अगर आप ऐसा करते हैं तो हुआ होगा ये कि लोग आपसे असंतुष्ट हो जाएंगे, discontented हो जाएंगे, फिर क्या होगा, आप अपने राजपाट से हाथ धो देंगे, क्योंकि इंडियन नेशनल कांग्रेस आएगी और वो आपके स्टेट को अपने हाथ में ले लेगी. Fall a prey, you know. In that case, you may resign from your post, said the king. King ने क्या कहा? अगर ऐसी बात है, you may resign from your post, तुम जॉब छोड़कर चले जाओ दीवान, जो मैं कहता हूँ वही होगा. The Diwan went home, convinced that if the Maharaja did not find the tiger soon, the results could be catastrophic. Diwan ने ये मतलब convinced हो गया, घर जाकर सोच रहा है कि अगर मैं टाइगर का इंतजाम नहीं किया तो इसके जो अंजाम होंगे, इसके जो रिजल्ट्स होंगे, बहुत ही दर्दनाक होंगे, बहुत ही ख़तरनाक होंगे, बर्बाद कर देने वाले होंगे, कैटास्ट्रोफिक होंगे, डिस्ट्रक्टिव होंगे. He felt life returning to him only when he saw the tiger which had been brought from the people's park in Madras and kept hidden in his house. उसने महसूस किया कि ऐसा नहीं होगा कि हमने जो पीपल पार्क में एक टाइगर देखा था उसको लेकर आते हैं. वो पीपल पार्क कहाँ था याद रहे? मैड्रास में. उसको लाते हैं, अपने घर में लाकर छुपा के रखते हैं और फिर जहाँ राजा है वहाँ पे ले जाकर रख देंगे. राजा आएंगे, राजा उसको शिकार कर लेंगे, हमारी जॉब भी बच जाएगी. एट मिडनाइट, रात को, व्हेन द टाउन स्लेप्ट इन पीस, जब शहर सो रहा था, द दीवान एंड हिज एज्ड वाइफ ड्रैग्ड द टाइगर टू द कार एंड शॉव्ड इट इनटू द सीट. एज्ड वाइफ, ध्यान देने की बात है, दीवान भी आए, दीवान की बीवी भी आई, वो भी ऐसी बीवी जो बूढ़ी हो चुकी थी. उन्होंने किसी तरह उस बूढ़े टाइगर को खींच कर कार में ठूंसा, ठीक है. द दीवान हिमसेल्फ ड्रॉप द कार, दीवान कार को चलाए, डायरेक्ट लेकर फॉरेस्ट गए जहां पे महाराजा टिके हुए थे. When they reached the forest, the tiger launched its satyagraha and refused to get out of the car. जब वो लोग फॉरेस्ट पहुंचे, जब उन्होंने टाइगर को बाहर निकालना चाहा, तो टाइगर ने लॉन्च कर दिया सत्याग्रह. सत्याग्रह किस चीज़ का? भाई हम बाहर आने वाले नहीं हैं, हम कार के अंदर ही रहेंगे. ज़िंदगी में पहली दफ़ा तो कार पर सफ़र करने का मौका जो मिला था. द दीवान वॉज थोरली एग्जॉस्टेड इन हिज एफर्ट्स टू हॉल द बीस्ट आउट ऑफ द कार एंड पुश इट डाउन टू द ग्राउंड. दीवान ने पूरा कोशिश कर लिया और थक गया, एग्जॉस्टेड, टायर्ड, ठीक है ना, एग्जॉस्टेड हो गया अपनी कोशिशों से, एफर्ट्स से. To haul the beast out, haul out, मैंने बाहर निकालना, ठीक है, कार से बाहर निकालना, धक्का देते देते. On the following day, दूसरी सुबह, और आने वाली सुबह, the same old tiger wandered into the Maharaja's presence and stood as if in humble supplication. वो टाइगर बाहर टहल रहा था, महाराजा के प्रेजेंस में आया और ऐसा लग रहा था कि वो सप्लीकेट कर रहा है, इल्तिजा कर रहा है, मास्टर what do you command of me? हुजूर, आप हुक्म फरमाएं, हम अपना गर्दन देने के लिए तैयार हैं. इट वॉज विथ बाउंडलेस जॉय दैट द महाराजा टुक केयरफुल एम एट द बीस्ट. केयरफुल एम उन्होंने लगाया बीस्ट पर. द टाइगर फेल इन अ क्रम्पल्ड हीप. टाइगर क्या हुआ? डायरेक्ट जाकर गड्ढे में गिरा. क्रम्पल्ड हीप, ठीक है. I have killed the 100th tiger. महाराजा चिल्लाने लगे
कि मैंने तो 100 टाइगर मार दिए, कंप्लीट किया मैं अपना वो, माई वो हैज़ बीन फुलफिल्ड, मेरा जो कसम था, मेरा जो वो था, वो ख़त्म हो गया। द महाराजा वॉज ओवरकम विथ इलेशन, विथ इलेशन मतलब विथ हैप्पीनेस। इलेशन को हम यहाँ पर एक दूसरा वर्ड देना चाहेंगे आपको, उसको एग्जल्टेशन बोल सकते हैं और एग्जल्टेशन भी बोल सकते हैं, ई एक्स यू एल भी बोल सकते हैं, ई एक्स ए एल टी ए टी आई वन भी बोल सकते हैं एग्जल्टेशन। और बेहतर होगा कि आप यहाँ पे एक्सटेजी भी यूज़ कर सकते हैं, एक्सट्रीम हैप्पीनेस को बोलते हैं इलेशन। महाराजा तो सातवें आसमान पर थे, उनका कदम ठीक है, खुश थे। ऑर्डरिंग द टाइगर टू बी ब्रॉट अप टू द कैपिटल इन ग्रैंड प्रोसेशन, द महाराजा हस्टेड अवे इन हिज कार। महाराजा ने मारा उस टाइगर को और अनाउंसमेंट किया कि इसको क्या किया जाए, लाया जाए राजधानी कैपिटल, ठीक है, ग्रैंड प्रोसेशन के साथ, बहुत बड़े जुलूस के साथ कि हाँ हमने 100 टाइगर कंप्लीट किए, ठीक है। महाराजा हसन डबे, हसन डबे मतलब क्या होता है भाई, रस डबे, बहुत तेज़ी से अपने कार में गए और बहुत तेज़ी से अपने महल की तरफ। आफ्टर द महाराजा लेफ्ट, जब महाराजा वहाँ से रवाना हुए, द हंटर्स वेंट टू टेक अ क्लोजर लुक एट द टाइगर, वो जो शिकारी थे वो गए और जाकर टाइगर को करीब से देखा, क्लोजर लुक, अ क्लोजर लुक, टेक अ क्लोजर लुक, द टाइगर लुक्ड बैक एट देम रोलिंग इट्स आइज इन बेफलमेंट। टाइगर भी अपनी आँखों को गोल करते हुए देखा, वो भी घबरा कर, इन बेफलमेंट, हैरानी से देखा। द मैन रियलाइज दैट द टाइगर वॉज नॉट डेड, लोगों ने समझ लिया कि टाइगर तो अभी जिंदा है, टाइगर अभी जिंदा है। द बुलेट हैड मिस्ड इट एंड इट हैड फेंटेड फ्रॉम द शॉक ऑफ द बुलेट विजिंग पास्ट, ऐसा लग रहा था कि वो फेंटेड हो गया था, बेहोश हो गया था, ठीक है, डर गया था शॉक से, बुलेट की जो आवाज़ थी उससे होकर गुजर गई थी, विजिंग पास्ट, जो बुलेट आई थी, जो गोली चली थी, वो गोली इससे सनसनाते हुए उसके बगल से गुजर गई थी, विजिंग पास्ट। द हंटर्स वॉन्डर्ड व्हाट दे शुड डू, अब वो शिकारी ये सोचने लगे अब करना क्या चाहिए। दे डिसाइडेड दैट द महाराजा मस्ट नॉट कम टू नो दैट ही हैड मिस्ड हिज टारगेट, उन्होंने पक्का इरादा कर लिया कि उन्हें नहीं बताना है कि महाराजा का जो एम था, महाराजा का जो टारगेट था, वो मिस हो गया था। इफ़ यू डिड, अगर वो ऐसा करते हैं, दे कुड लूज देयर जॉब्स, इस तरह उनकी जॉब जा सकती है। वन ऑफ द हंटर्स टुक एम फ्रॉम अ डिस्टेंस ऑफ 1 foot एंड शॉट द टाइगर, उन शिकारियों में से एक शिकारी 1 foot के दूरी पर जाता है और जाकर टाइगर को एक मतलब गोली चलाता है, टाइगर अब जाकर इस दुनिया को छोड़ता है। दिस टाइम ही किल्ड इट विदाउट मिसिंग हिज मार्क, इस बार वो अपने निशानों को मिस नहीं करते हुए मार डाला उस टाइगर को। Then, as commanded by the king, the dead tiger was taken in procession through the town and buried. A tomb was erected over it. लाया गया पूरे धूमधाम से और लाकर एक मज़ार बना दिया गया, एक कब्र बना दिया गया, ठीक है ना, एक टॉम्ब बना दिया गया उसके कब्र को, ठीक है, buried. A few days later, the Maharaja's son third birthday was celebrated. याद रहे, third birthday, not second, not first. थर्ड बर्थडे, महाराजा का बेटा का 3rd साल का बर्थडे मनाया जा रहा है। अनटिल देन द महाराजा हैड गिवन हिज इंटायर माइंड ओवर टू टाइगर हंटिंग, महाराजा ने पूरा दिन रात अपना जो दिमाग किस में लगा के रखा था अब तक, टाइगर हंटिंग में दिया था, वक्त दिया ही नहीं था अपने घर वालों को। ही हैड नो टाइम टू स्पीयर फॉर द क्राउन प्रिंस, उसने अपने शहजादे को साथ वक्त दिया नहीं था। बट नाउ द किंग टर्न्ड हिज अटेंशन टू द चाइल्ड, अब 3 साल के बाद अपने बेटे की तरफ वो ध्यान दिया है। एंड ही विश टू गिव हिम सम स्पेशल गिफ्ट ऑन हिज बर्थडे, इस बार वो इरादा कर लिया कि बर्थडे पर उसको गिफ्ट देगा। एंड ही वेंट टू द शॉपिंग सेंटर इन प्रतिबंधापुरम एंड सर्च्ड एवरी शॉप बट कुडंट फाइंड एनीथिंग सूटेबल, कुछ नहीं पाया, गिफ्ट देने के लिए बाजार गया है लेकिन कुछ उसको बेहतरीन मिला ही नहीं, सूटेबल मिला नहीं। फाइनली ही स्पॉटेड अ वुडन टाइगर, आखिरकार उसको एक लकड़ी का बना हुआ टाइगर दिखाई दिया उस टॉय शॉप से, और फिर वो परफेक्ट गिफ्ट उसको लगा, उसने उसको ले लिया। द वुडन टाइगर कॉस्ट ओनली 2 annas, उस टाइगर की कीमत था सिर्फ 2 anna, ठीक है, 10 anna, 20 anna, 30 anna, लाइक दैट, सो 50 anna मीन्स 50 paise हो गए। एंड अ क्वार्टर, ठीक है, 2.25 anna,
उसका कीमत था. सो डोंट फॉरगेट इट. बर्थडे वॉज द थर्ड बर्थडे एंड अन्नाज वर द टू अन्नाज एंड अ क्वार्टर. ओके बट द शॉपकीपर न्यू दैट इफ ही कोटेड सच अ लो प्राइस टू द महाराजा ही वुड बी पनिश्ड अंडर द रूल्स ऑफ द इमरजेंसी. उसको पनिशमेंट मिल सकता है अगर वो इतना कम दाम बोलेगा उस महाराजा को. सो ही सेड योर मजेस्टी दिस इज एन एक्सट्रीमली रेयर एग्जाम्पल ऑफ क्राफ्ट्समैनशिप अ बार्गेन एट 300 रुपीज. उस ढाई आने के सामान को 300 रुपये में वो बेचता है. कहता है योर मजेस्टी मेरे मालिक मेरे हुजूर दिस इज एन एक्सट्रीमली रेयर एग्जाम्पल. ऐसा तो क्राफ्ट्समैनशिप का मतलब इतना माहिर मतलब क्या बोलेंगे इसको बनाने वाले ने क्या खूब बनाया. रेयर एग्जाम्पल है ये बहुत ही खूबसूरत है. आसानी से नहीं मिलता है इतना अच्छा नमूना. ठीक है वेरी गुड लेट दिस बी योर ऑफरिंग टू द क्राउन प्रिंस ऑन हिज बर्थडे सेड द किंग एंड टुक इट अवे विद हिम. ले लिया उसको. ऑन दैट डे फादर एंड सन प्लेड विद दैट टाइनी लिटिल वुडन टाइगर. उसके बाद फादर एंड सन दोनों खेल रहे थे उस टाइनी लिटिल वुडन टाइगर. डोंट फॉरगेट टू यूज द एडजेक्टिव्स. ओके फर्स्ट द साइज टाइनी लिटिल वुडन एंड टाइगर. ओके टाइनी लिटिल वुडन टाइगर टाइनी लिटिल. Carved by an unskilled carpenter. Listen. It had been carved by an unskilled carpenter. उसको किसने बनाया था? एक experienced बंदे ने नहीं बनाया था. Unskilled. अभी जो नया नया काम सीखने वाला जो था unskilled था उसने बनाया था. And his surface was rough. उसका surface जो था rough था. Tiny slivers of wood stood up like quills all over it. उस पर बहुत सारे क्या बोलेंगे स्लीवर्स निकले हुए थे पंख की तरह जैसे क्विल्स होते हैं ना वैसे. वन ऑफ दोज स्लीवर्स पियर्स द महाराजा राइट हैंड. महाराजा के दाहिने हाथ में एक स्लीवर्स क्या हो गया चुभ गया पियर्स्ड अंदर चला गया. ठीक है छेद कर अंदर चला गया. ही पुल्ड इट आउट विथ हिज लेफ्ट हैंड एंड कंटिन्यू टू प्ले विद द प्रिंस. उस वक्त उन्होंने क्या किया बाएं हाथ से उसको निकाला स्लीवर्स को और फिर दोबारा खेल में क्या हो गया इनगेज हो गए मशगूल हो गए. द नेक्स्ट डे दूसरे दिन इन्फेक्शन फ्लेयर्ड इन द महाराजाज राइट हैंड. दाहिने हाथ में इन्फेक्शन हो गया महाराजा का. इन 4 डेज 4 दिनों में इट डेवलप्ड इनटू अ सप्यूरेटिंग सोर. ओके सप्यूरेटिंग सोर विच स्प्रेड ऑल ओवर द आर्म. सप्यूरेटिंग सोर सोर मतलब तो घाव होता है जख्म होता है. सप्यूरेटिंग होता है जिसमें से पीप निकलता हुआ घाव. ठीक है ना सप्यूरेटिंग सोर ऐसा हो गया कि वो पक गया. ठीक है और पूरे बाजू तक. 3 famous surgeons वर ब्रॉट इन फ्रॉम मद्रास. मद्रास से बहुत सारे ठीक है ना फेमस बहुत सारे नहीं 3 famous surgeons को बुलाया गया. आफ्टर होल्डिंग अ कंसल्टेशन दे डिसाइडेड टू ऑपरेट. कंसल्टेशन के बाद उन्होंने ऑपरेशन करने के लिए तैयार हुए. एंड द ऑपरेशन टुक प्लेस. ऑपरेशन हुआ भी. द 3 surgeons हु परफॉर्म्ड इट वो तीनों सर्जन जो परफॉर्म किए जो ऑपरेशन किए इट केम आउट ऑफ द थिएटर. उस थिएटर से उस चैम्बर से उस ऑपरेशन थिएटर से बाहर आए और उन्होंने अनाउंसमेंट क्या किया द ऑपरेशन वॉज सक्सेसफुल द महाराजा इज नो मोर. ऑपरेशन तो सक्सेसफुल था लेकिन महाराजा नहीं रहे मर गए महाराजा. मतलब यहाँ पर भी एक आयरनी है इन दिस लाइन कि ऑपरेशन सक्सेसफुल कैसे हो सकता है अगर महाराजा मर ही गए तो कैसा ऑपरेशन जो सक्सेसफुल था. इन दिस मैनर द 100th tiger took its final revenge upon द टाइगर किंग. इस तरीके से जो 100th tiger था उसने अपना आखिरकार वो जो उसको बदला लेना था उसने उस बदले को लिया. ठीक है किससे इस टाइगर किंग से जिसने बेरहमी से 99 tigers को मारा था. ठीक है